ये हमारे बचपन की बात। जब हम छोटे थे तो हमें एक चिड़िया का बच्चा मिला। मेरी बहन ने उसका नाम रानी रखा। उसे पाला, पोसा, बड़ा किया। और जब रानी बड़ी हुई तो एक दिन वो ये घर छोड़कर उड़ गई। मेरी बहन को बड़ा दुख हुआ। और आज इतने सालों बाद मुझे एक रानी मिली है। और आज इस घर में रानी है और मैं हूँ। बाकी सारे पंछी इस घर के उड़ गए हैं अपने अपने घोंसलों की तरफ, और बचे हैं सिर्फ मैं और रानी।